ये मेरा फ़ेवरेट है। 200 वाट की मोनो है भाई, ये ड्राइवर यूनिट और ये हीट सिंक, ये हम मँगवा लेते हैं फ्लिपकार्ट से। फिर उसके बाद ये जेन्युइन ट्रांजिस्टर लगा के मेरे भाई ये 200 वाट निकालता है, आरएमएस में निकालता है। जैसे ही हम यहाँ पे सप्लाई देते हैं, पावरफुल हमारी सप्लाई होनी चाहिए पीएसयू और इसी हिसाब का ट्रांसफार्मर होना चाहिए। ये पीछे नहीं हटता है। मेरे भाई इसकी तो बहुत सारी ऑडियो टेस्टिंग है और हमने कई बनाए हैं, 1-2 नहीं। ये हम बनाते हम थकते नहीं हैं क्योंकि बहुत फ़ेवरेट है ये कि वो कि यहाँ इसमें हीट सिंक हमने अपने तरफ से ही लगा दी थी पावरफुल। तो ये तीनों चीज़ें एक ही हैं, लेकिन हमको बहुत मज़ा आता है इसकी असेंबली करने में क्योंकि इसका पावर तो भैया बहुत खतरनाक है, बहुत ज़्यादा खतरनाक और कोई नॉइज़ नहीं, कोई हैमिंग नहीं, कुछ नहीं एकदम 200 वाट का जब पंप मारता है मेरे भाई यहाँ टेस्टिंग देखिए आप लोग जाके तब समझ में आएगा।